दोस्तों नमस्कार। वेलकम टू इंस्टेंट ट्रेड फैमिली। इंस्टेंट ट्रेड परिवार में आप सभी का दिल से स्वागत है। कंपनी का लीगल नाम टेक इन्वेस्टमेंट लिमिटेड। कंपनी का लीगल सर्टिफिकेट, डायरेक्टर नेम एंड एड्रेस। डायरेक्टर है मिस्टर मेहमद टेकाजे। एड्रेस है 11 राम स्क्रॉफ्ट क्लोज्ड लंदन N99JY यूनाइटेड किंगडम। कंपनी का रजिस्ट्रेशन नंबर है 13754141। इंस्टेंट ट्रेड लिमिटेड। इंस्टेंट ट्रेड लिमिटेड क्या काम करती है? इंस्टेंट ट्रेड लिमिटेड कई सेक्टर में ट्रेडिंग का काम करती है, जैसे बिटकॉइन माइनिंग, फॉरेक्स ट्रेडिंग, लंदन स्टॉक एक्सचेंज, क्रिप्टो करेंसी में ट्रेडिंग करती है। कंपनी एक बहुत ही शानदार प्रोडक्ट लॉन्च किया है जो बिल्कुल यूनिक है, और ये प्रोडक्ट विश्व में अभी किसी के पास नहीं है। जब किसी के पास नहीं है तो मज़ा भी आएगा और पैसा भी आएगा, वो भी आपके सोच से ज़्यादा। उस प्रोडक्ट का नाम है फ्री बाइक सर्विस कार्ड। ये कार्ड 3 प्रकार का है, पहला ब्रोंज, दूसरा सिल्वर, तीसरा गोल्ड। आइए इसको विस्तार से जानें। पहला ब्रोंज, $25 मिलता है, INR में बात करेंगे तो 2000। इस कार्ड का पहला फ़ायदा है बाइक की 10 बार सर्विस फ्री मिलेगा। दूसरा, तुरंत $20 या 1600 रुपये का कैशबैक भी मिलेगा। तीसरा, पेट्रोल फंड 176 रुपये से 1056 रुपये प्रत्येक महीना मिलेगा, 6 महीने तक मिलेगा। काम करेंगे तो सैलरी प्लस इंसेंटिव और रिवार्ड भी मिलेगा। दूसरा, सिल्वर $62.5 यानी 5000 रुपये। पहला फ़ायदा, बाइक की 30 बार सर्विस फ्री मिलेगा, तुरंत $50 यानी 4000 रुपये कैशबैक मिलेगा, तुरंत 5 सेकंड में आप खाते में ले सकते हैं। पेट्रोल फंड मिलेगा तीसरा, $440 रुपये से $2640 रुपये प्रत्येक महीना, 6 महीने तक काम करेंगे तो सैलरी, इंसेंटिव और इनाम भी मिलेगा। तीसरा पैकेज है इनका सिल्वर, $125 यानी 10,000 रुपये में। पहला, बाइक की 60 बार सर्विस फ्री मिलेगा। दूसरा, तुरंत $100 कैशबैक भी मिलेगा, यानी 8,000 रुपये कैशबैक मिलेगा जो 5 सेकंड में आप अपने खाते में ले सकते हैं। तीसरा, पेट्रोल फंड 880 रुपये से 5280 रुपये प्रत्येक महीने मिलेगा, 6 महीने तक काम करेंगे तो सैलरी, इंसेंटिव और रिवार्ड भी मिलेगा। विश्वास नहीं होगा, 5 सेकंड में 180% से 200% का प्रॉफिट होता है। कोई रिस्क नहीं, लाभ ही लाभ। विश्व की पहली कंपनी जो सभी के दिलों को जीत लिया है। वादा है मेरा आपके भी दिलों को जीत लेगी। सैलरी 7,000 रुपये महीना मिलेगा। टारगेट, प्रति महीने 30 कार्ड बेचना जरूरी है। नियम एवं शर्तें, टारगेट से कम बिकेगा तो 200 रुपये प्रति कार्ड कम मिलेगा, ज़्यादा बिकेगा तो 100 रुपये प्रति कार्ड अधिक मिलेगा। डिस्ट्रीब्यूटर वर्किंग इनकम, लेबल इनकम, लेवल 1, लेवल 2, लेवल 3, लेवल 4, लेवल 5। इनकम, पहले लेवल की इनकम का 30%, दूसरे लेवल की इनकम का 20%, तीसरे लेवल की इनकम का 15%, चौथे का 10%, पाँचवें के लेवल की 5%। यह 132 दिन मिलेगा जब तक डाउन लाइन को जाएगा। नियम और शर्तें, डाउन लाइन की इनकम पे ये इनकम मिलेगा। यह बहुत ही बड़ी इनकम है, यहाँ से लाखों रुपए महीने कमाए जा सकते हैं। रिवार्ड, 15 दिन में यदि हम 10 कार्ड बेचते हैं तो $25 का हमें गिफ्ट मिलता है पहले लेवल। 45 दिन में 100 कार्ड बेचते हैं तो $200 का गिफ्ट मिलता है मोबाइल। पहले लेवल में 10 डायरेक्ट, दूसरे लेवल में 100 कार्ड। 100 दिन में 1000 कार्ड बेचने पे $2000 का गिफ्ट मिलता है। 180 दिन में 10,000 कार्ड बेचने पे $15,000 का गिफ्ट मिलता है। तीसरे लेवल में 100 कार्ड बिकने चाहिए, चौथे लेवल में 10,000 कार्ड बिकने चाहिए। 360 दिन में 1 लाख कार्ड बेचने पे $90,000 का गिफ्ट मिलता है घर के लिए।
5वें लेवल में 1 लाख कार्ड बिकने चाहिए। नियम व शर्तें। ओनली वन मोबाइल नंबर, वन ईमेल विल बी अलाउड फॉर ईच ID। 00.01 AM से 9 AM लॉग इन कंपल्सरी। $1.80। इफ यू कैशबैक यू विल बी द पेट्रोल फंड अवेलेबल फॉर 132 वर्किंग डे। लेबल इंसेंटिव विल बी अवेलेबल 132 वर्किंग डे। 5 डायरेक्ट कंपल्सरी टू गेट ऑल लेवल इनकम। विथड्रॉल $2, $10 विड्रॉल $60। वॉलेट ट्रांसफर $1 मिनिमम। एडमिन चार्ज 10%। इस समय इंस्टेंटेड से बेहतर प्लान कोई नहीं है। यदि आपके सपने बड़े हैं तो पूरा यहीं से होगा 200% गारंटी के साथ। नमस्कार।